Hello everybody, I'm back, Dr. K.K. Agarwal, and you are watching Med Talks with Dr. K.K. Agarwal. Let's have to the topic of the day. We all know the string theory. We all know that in six Indian philosophies, we have Nyaya, which talks about Vaisheshika, which talks about the logic. We have Vaisheshika philosophy, which talks about the manifest. And then we have Sankhya philosophy, which talks about both the manifest and the unmanifest. And then we have Vedanta philosophy, which talks more about the unmanifest. At the level of manifest, the smallest particle of the unmanifest is the string, where comes the theory of everything. And they say that at the micro level, our body is made up of strings which work, which vibrate like the vibration of santur, which vibrate like the vibration of any violin, any sitar. And those vibrations, they actually work at 10 dimensions. The third dimension, which we see, the fourth dimension is the time, but we are talking about 8 + 1 + 1, that is 10 dimensions. So the vibrations of any musical string works like the musical strings of our human body at the level of subtle body and the subtle mind. To discuss about it, I have with me two special guests. I have with me Abhay Rustam Sapuri. He's a santur master and a musical composer. He is the youngest classical musician to compose and conduct orchestras, choral music, Sufi and folk music. He recorded his first song as a singer at the age of 3 for a musical feature for All India Radio, which was composed by his father, Pandit Bhajan Saporiji. He has composed music for a number of documentaries, telefilms, short films, etc., etc. But don't forget Shikara, which was appreciated for bringing authentic sounds of Kashmir in commercial cinema, received many prestigious awards, including the Pride of India Award. And he has carried forward the great legacy of his family in propagating the Indian culture globally. And much more. I have also with me Virendra Mishra, a close friend, writer, director of the films, former editor of DD News. He is a yogic Vedic expert. He has received the Rashtrapati Samman and the Amrit Kalash Samman from Shri Atal Bihari Vajpayee. So welcome Viren and welcome Abhayji to be here with us. So when I thought about the Vedic sciences, bina string ke, bina vibrations ke, हम अनमैनिफेस्ट को बारे में जान ही नहीं सकते, मैनिफेस्ट के बारे में जान ही नहीं सकते. सबसे पहले क्या है ये संतूर भाई जी? जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा, इट्स एन ऑनर टू इंटरेक्ट विद यू एंड ऑन बिहाफ ऑफ जितनी भी हमारी क्रिएटिव आर्ट्स की फील्ड है, इंडस्ट्री है, मैं सबके बिहाफ पे आपको और सभी मेडिकल प्रैक्टिशनर्स जितने भी हैं, एंड स्पेशली यू आर डूइंग सच वंडरफुल वर्क, जितना भी अपडेट होता है रिगार्डिंग द पेंडेमिक, और वो आप हमेशा लेके आते हैं, एंड इट्स ऑलवेज कुछ हम नया सीख रहे हैं इसके बारे में. रादर देन फियर, इट्स हाउ टू डील विद द इशू. तो आप उसको इतना सामने लेके आते हैं, सो थैंक यू सो मच फॉर दैट. संतूर बेसिकली जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है, ये शततंत्री वीणा इसका नाम है. सो बेसिकली वीणा जिसमें 100 तारे हैं, और ये हमारे कंट्री का, जिसे हम कह सकते हैं, वन ऑफ द एंशिएंट इंस्ट्रूमेंट्स है, और एक ऐसा साज है जो एंशिएंट टाइम से लेके आज तक शैविज्म के थ्रू गुजरा, सूफीज्म का, सूफी म्यूजिक का हिस्सा रहा कश्मीर में, और अब इंडियन क्लासिकल म्यूजिक का भी हिस्सा है. और वाहिद एक ऐसा साज है जो इस कदर हमारे फिलॉसफी से जुड़ा हुआ है, शैविज्म फिलॉसफी से जुड़ा हुआ है, सूफी फिलॉसफी से जुड़ा हुआ है, और इसकी जो साउंड है, जो नाद है, उसका एक बहुत असर होता है
ह्यूमन बॉडी के ऊपर, इसका पूरा नर्वस सिस्टम के ऊपर जो साउंड थ्रो है इस इंस्ट्रूमेंट का, संतूर का, वो बहुत अमेजिंग है। और जब हम म्यूज़िक थेरेपी की भी बात करते हैं तो ये साज उसमें बहुत एडवांस्ड लेवल पे है, और सेंट सेजेस का वन ऑफ द फेवरेट इंस्ट्रूमेंट्स रहा है, क्योंकि दे फेल्ट कि उनकी मेडिटेशन फार बेटर होती है जब संतूर मेरे फादर उनके लिए बजाते थे। तो मुझे लगता है हमारे साहित्य से जुड़ा हुआ है, हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ है। कश्मीर की बात करें तो संतूर सबसे पहले ध्यान में आता है, और एक बहुत सफ़र, एक लंबा सफ़र है जहाँ पे कि हमें इसकी रेफरेंसेस निलमत पुराना में मिलती है। तो हम बेसिकली ऑलमोस्ट बीसी एरा में जा रहे हैं और वहाँ से ये साज हमारे साथ है। सो वीरेन जी, जब भी हम सांस की बात करते हैं, क्वांटम फिजिक्स, क्वांटम मैकेनिक्स, वेव पार्टिकल ड्यूअलिटी इनकम्प्लीट है विदाउट अंडरस्टैंडिंग द व्हेन वी टॉक अबाउट वेखारी, मध्यमा, पश्यंती एंड परा। सो पश्यंती के लेवल पे और परा के लेवल पे आई थिंक सारा एक्सप्लेनेशन म्यूजिक से ही आएगा या तारों से ही आएगा, क्या कहना है आपका? बिल्कुल यही सही कहा आपने। और अभय जी ने अभी जो थोड़ी देर पहले बात की कश्मीर के इस वाद यंत्र के बारे में, तो ये वाद यंत्र शततंत्री वीणा, कल्हण की जो राजतरंगिणी उन्होंने लिखी, कल्हण ने जो लिखा था उसमें इस शततंत्री वीणा का वर्णन है। कश्मीर की वादियों में जो झरने हैं, जो नदियां हैं, जो वहाँ का पानी का बहाव है, उसकी कलकल की जो आवाज़ है, जो उसकी ध्वनि है, ध्वनि की जो तरंगें उठती हैं, उन तरंगों से जोड़ करके शततंत्री वीणा का एक निर्माण हुआ। और ऋषियों के काल में, कश्यप ऋषि के समय में सबसे पहले मैंने देखा कि कश्यप ऋषि के समय तंतु के बाद वाद्य यंत्र की शुरुआत हुई, और उधर कण्व ऋषि की तरफ से पहाड़ पे हिमाचल में, उधर भी उन्होंने इस वाद्य यंत्र को थोड़ा सा गढ़ा। और बाद में यही संगीत की रचना जो आरोह और अवरोह के साथ जो परा के स्तर पर जुड़ी थी, जो परा के स्तर पर थी यानी दैवीय उससे जुड़ी रही, वो पश्यंती पर भी आ गई, हमारी वैखरी पर भी आ गई, हमारे अंदर जो है जुबा पर भी आने लगी, और हमें उसकी ध्वनि तरंगे हमारी जो सात चक्र है, जो सेवन चक्राज है, वो सेवन चक्राज उन्हीं सात जो स्वर हैं सारे गामा पाधानी, इन सातों स्वरों के साथ मिलकर के वो जुड़ा। और शततंत्री इस वीणा को, शततंत्री यानी इस संतूर वाद यंत्र के माध्यम से जनमानस को, यानी पूरी वहां की स्वर हैं सारे गामा पाधानी, इन सातों स्वरों के साथ मिलकर के वो जुड़ा। और शततंत्री इस वीणा को, शततंत्री यानी इस संतूर वाद यंत्र के माध्यम से जनमानस संतूर वाद्य यंत्र, और संतूर वाद्य यंत्र आज की पीढ़ी में अभय ने जिस तरह से इसको करके दिखाया, इनकी तो परंपरा है, इनकी परिवार की पीढ़ी है, इनके बाबा से और इनके पिताजी के उसमें, तो जो जो संतूर ने जो ध्वनि तरंगे जिस तरह से जोड़ी, पूरी देश दुनिया को जोड़ दिया, पूरी दुनिया को अगर जोड़ दिया जाए, हम ये बात बिल्कुल कह सकते हैं, अयम निजह परोवेत गणना लघु चेत साम उदार चरिता नाम च वसुधैव कुटुंबकम, यानी संतूर की ध्वनि जिस तरह से गूंजती है पूरी वसुधा ऐसा लगता है उस ध्वनि तरंगों में और कश्मीर की वादियों में सिमट आया है। अभय जी, मैं तो पहले ये चाहूंगा कि संतूर की बातें तो हम कर रहे हैं, जरा सा पहले क्यों ना उसको तरंग को छेड़ दीजिए, उस तरंग को शततंत्री वीणा की तरंगों से हम वहां की कश्मीर की वादियों में अपने आप को बैठा हुआ महसूस करें, और आज के डॉक्टर के अग्रवाल जी के माध्यम से पूरे जितने देश दुनिया में जहां भी जो भी बैठे हैं दर्शक, जो भी देख रहे हैं, जिनके मन में जो भी किसी तरह के कोविड की मन की भावना, भय से आक्रांत है, भयाक्रांत है कोई व्यक्ति विशेष, किसी बीमारी से पीड़ित है, वो कैसे उससे दूर हो सकता है, अपने आप को दूर कर ले, तो अभय जी क्यों ना पहले
उस शब्द तंत्री वीणा को जान लें और देख लें, उनकी तरंगों से जरा झरने की किस तरह से वो धारा बहती है, प्रवाहित होती चली जाती है, वो हमारे सामने आवे डॉक्टर साहब के माध्यम से, वो आम जनमानस जितने हमारे साथ देश दुनिया में जुड़े उन सब लोग इसमें आनंद का रस ले लें, और फिर उसके बाद डॉक्टर साहब अपने साथ इसकी संगीत चिकित्सा की बातों को आगे बढ़ाया जाए। अभय जी। जी जरूर मिश्रा साहब, मैं थोड़ा पेश करता हूँ। हाँ हाँ हमारे कश्मीर में डॉक्टर साहब ललेश्वरी बहुत बड़ी संत रही हैं शैविज्म की और सूफिज्म की भी, और उनका एक वाक है जो वो राइटिंग्स करती थी, उन्हें वाक कहा जाता है, वो एक वाक पेश करता हूँ। आम्यपन सदर नागुछस्यो आम्यपन सदर नागुछस्यो करबोस दैयो मित दी आम्यंटाक्यन ओं जमुषमा दिल चुम्रमा दर्दस ललेश्वरी यहाँ पे कहती हैं डॉक्टर, इंग्लिश में अगर इसका ट्रांसलेशन करूं कि आम्यपन सदरस नाविच्छसियो लमान, यानी विद अ रोप ऑफ लूज पन थ्रेड आई एम टोइंग माय बोट अपॉन द सी एंड वुड गॉड माय प्रेयर एंड ब्रॉट मी सेफ अक्रॉस एंड लाइक वाटर्स इन कप्स ऑफ अनबेक्ड क्ले आई रन टू वेस्ट वुड गॉड आई वर टू रीच माय होम। तो बहुत ही डिफरेंट थॉट है। इसी में एक और वाक आपके लिए पेश करूंगा। यहाँ पे ललेश्वरी कहती हैं कि शिवा द अल्टीमेट एनर्जी, हम शैविज्म में शिवा को अल्टीमेट एनर्जी के तौर पे मानते हैं कि शिवा हर जगह रिजाइड करते हैं, ही इज ओमनी प्रेजेंट एंड देर इज नो इज्म ऑफ एनी सॉर्ट जिसमें कि एक आदमी को अपने आप को जकड़ने की जरूरत है। और जब इंसान अपने आप को वाइजली अपने आप को अंडरस्टैंड करता है, अपने आप को आइडेंटिफाई करता है, तब ये जो कनेक्शन है ऑलमाइटी के साथ वो जब बैठता है वो अंडरस्टैंडिंग ऑफ गॉड है। ये पेश करता हूं। शिव छुई थली थली रो मोजा मिंद तई
शिव छुई थली थली रोजा मोजा कुंद मुसलमान रुके छुपन उन पान पर जान स्वैच्छे साहिब थोड़ा अगर मैं इसको मेडिकल साइंस में बोलना चाहूं अभय जी, हाँ, जी तो सीखो मेडिकल साइंस में तो शिवाइज्म में शिवा इज द अनमैनिफेस्ट रियल and then that unmanifest when becomes the manifest, then in Ayurveda, in Sankhya philosophy, we call them as tanmatras, and then tanmatra may be near equivalent of something like a string of a music. So at this moment, there are two abhay sitting here, abhay the particle and abhay the wave, because you have a wave particle duality at the same time. And if you get absorbed in your music, you can experience a waveform where you feel lighter, you feel in a different world, in a different dimension. And at that particular moment, when you are connected to your wave, through that wave to the unmanifest Shiva, whenever you, whatever you ask, you get it. If you see Amarnath ki yatra in the story, तो सबसे पहले नंदी जाती है यानी कि यू लेट गो योर डिजायर्स ऑफ सेक्सुअल डिजायर्स उसके बाद में आपका मून ज्यादा है दैट मींस यू लेट गो योर एक्सपेक्टेशन देन यू हैव योर शेषनाग विच इज लेफ्ट दैट इज यू लेट गो योर ईगो तब आपने गणेश और इसको अपने क्या दूसरा बेटे का नाम है उसको छोड़ दिया कार्तिकेय को means you let go your attachments to your family and then you leave your let go your attachment to the five words and that is panchatattva then you enter the gufa which is the ego-less state chukte hue you have a tandav mritya which is the union of the wave with the soul and at that time your dna which is the x of the pigeon starts listening to you so that means if you do a in the music you can attain a state where you can direct and regulate your dna which represents andas of the kabutar there so it's possible provided and it is not only important for the singer or the instrumental player jo soch rahe hain listen kar rahe hain wo bhi is trance state pe aa sakte hain abhay ji and then viril ji main ek baat kehna chahunga मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभय ने थोड़ी देर पहले दो संतूर में जिस वाद यंत्र को बताकर ललितेश्वरी के जो गॉड शिवा और माता पार्वती के उस भाव को जिस तरह से प्रकट किया आपने वैज्ञानिक दृष्टिकोण से उसको सामने रखा तो मैं उसमें थोड़ा सा संगीत की और वैदिक उसकी चीज को जोड़ देना चाहता हूँ कि किस तरह से जो संगीत के जो सातों स्वर हैं अब है वो शिव की देन है भगवान शिव की देन है और वो सातों जो है स्वर जो है नेचर में लेकिन छह स्वर ही थे जो निकले थे वो शिव के थे और सातवां स्वर जो निकला नी जो अंतिम स्वर बना वो पार्वती जी के से निकला तो अंतिम सातवां स्वर जो निकला वो पार्वती जी से निकला और इस तरह से जो सात स्वर हुए पूरी सृष्टि में वो समाहित हो गए सारे गामा पाधा नी मोर से शुरू होकर के हाथी तक जाना मोर हुआ चातक हुआ बकरा हुआ कौवा हुआ कोयल हुई और कोयल हुई और अंत में हाथी का तो कुल मिलाकर जितने तो सातों जो स्वर हैं उन सातों स्वरों के साथ जो डॉक्टर साहब आप बताते हैं कि पूरी तरह से जो प्राइमोडियल जो साउंड है असली जो वो तरंगे हैं जो दो ध्वनि तरंगे जिसको कहते हैं दैवी ध्वनि तरंगे थी
वो ध्वनि तरंगे किस तरह से इकट्ठा हुई और इकट्ठा होकर के पंचतत्व के एक सार तत्व के रूप में सामने आई और वैदिक परंपरा में वैदिक पहचान में पूरी तरह से वो खड़ी हुई। और वो संतूर में संतूर की जो ये शततंत्री जो ध्वनि तरंगे हैं शरीर की एक एक जो तंतु हैं एक एक जो उसमें पूरी तरह से शामिल होती चली गई। और इसमें कोई ये नहीं कि कोई व्यक्ति विशेष की जुड़ करके है, जीव जंतु पूरे जंतु संसार जहां भी है पूरी दुनिया का है, सब एक हो गया, एकात्म भाव का हुआ। तो डॉक्टर साहब जो आप कह रहे हैं जिस भाव को आपने पंच तत्व के जिस बात को सामने रखा और डीएनए के साथ जोड़ करके प्रकट किया, सेम अभय ने अपनी तरह संगीत के माध्यम से इसको प्रकट किया। मैं उसको जोड़ने का काम मैंने एक प्रयास किया कि किसी तरह से जोड़ के ये बात सामने आ जाए। लेकिन मैं जी जो आप बोल रहे हैं, जब आपने बोला कि शिव पार्वती, तो शिव रिप्रेजेंट्स द अनमैनिफेस्ट, पार्वती रिप्रेजेंट्स द मैनिफेस्ट इन संख्या फिलॉसफी शिवा एंड शक्ति। देयरफॉर सा रे गा मा पा धी आर अनमैनिफेस्ट एंड द वर्ड नी रिप्रेजेंट्स द मैनिफेस्ट। तो इसलिए जो वर्ड नी है, जो आप अगर मन में गाओगे तो मन में गाते गाते सा रे गा मा पा धी ना आते ही वो मैनिफेस्ट हो जाएगा। दैट्स व्हाट इट रिप्रेजेंट्स शिवा एंड पार्वती देयर। शक्ति का जो आप कह सकते हैं कि क्रिएशन जो हुआ है वो वहां पे ये संतूर एग्जिस्ट करता है। जब हम क्योंकि इसमें पापा का बहुत मेजर रिसर्च है कि जब हम संतूर को देखते हैं ये बेसिकली एक वाहिद साज है इस प्लैनेट पे जो एक यंत्र का फॉर्मेशन से क्रिएट हुआ है। और वो यंत्र है, जब हम शिवा और शक्ति की बात करते हैं, यानी श्री यंत्र। श्री यंत्र में जो हमारा अपर साइड पे हम जब देखते हैं शिव है, शक्ति है, शिव है, तो वो जो ट्राइंगल्स क्रिएट होते हैं उस जो एनर्जी को वो डिपिक्ट करते हैं, वहां पे अगर आप बीच में देखेंगे तो आपको संतूर दिखेगा। और ये इस इंस्ट्रूमेंट की बहुत एक ब्यूटी है कि ये वन ऑफ द रीजंस कि ये जब हम कहते हैं कि ये शैविज्म से साज आया है, तो उसका एक एस्पेक्ट ये भी है कि किस तरीके से ये जुड़ा हुआ है। और वन ऑफ द मेन रीजंस कि हमेशा सेंट्स ने इस साज को इतना प्रेफर किया है। पंडित भजन सोपुरी आपके पिताजी, डॉक्टर साहब एक मिनट, पंडित भजन सोपुरी जो आपके पिताजी ने इसको जो शैव यंत्र के रूप में जिस तरह से इसको प्रतिष्ठित करने की सामने आम जनमानस में एक अपना एक अथक प्रयास किया, जिसको हम भगीरथ प्रयास भी कहेंगे, उन्होंने बहुत अच्छी तरह से बचपन से लेकर के और अपनी उम्र की इस दहलीज तक जिस तरह से उसको प्रस्थापित करने का काम किया, उसको पूरी तरह से स्थापित कर दिया और अभय ने उसको लेकर के अपनी तरह से अलग बढ़ाया। लेकिन ऐसा नहीं कि यही कलाकार है, और भी बहुत से कलाकार, बट इन्होंने जिस तरह से इस शततंत्री वीणा का प्रायोगिक धरातल पर विशेष रूप से मानसिक स्वास्थ्य में और शारीरिक स्वास्थ्य में अगर संगीत चिकित्सा की बात करें डॉक्टर साहब, तो ये जो बैठे हुए हैं अभय सोपुरी, इन्होंने वो कमाल कर दिखाया। और भजन सोपुरी ने यह प्रयोग भी किया है, आप संगीत के मर्मज्ञ भी हैं और आप डॉक्टर हैं, आप हार्ट केयर फाउंडेशन ऑफ इंडिया के जो अध्यक्ष हैं, आपने इसको बड़ी अच्छी तरह से देखा है कि हृदय पर संगीत का किस तरह से प्रभाव पड़ता है। और ये अभय जो हमारे सामने मौजूद है, इन्होंने इसका प्रयोग भी किया और कश्मीर के कई जेलों में जाकर के प्रयोग किया और कई स्थानों पर किया। तो अभय जी, मैं चाहता हूं कि उस चीज को आप आगे बढ़ाएं और बताएं कि किस तरह से अपने उस प्रयोग को, वो जो संगीत की जो चिकित्सा थी, वो चिकित्सा का प्रभाव क्या पड़ा जो हमारे इस काल में जो कोविड से प्रभावित पीड़ित जन है, जो ऐसे पीड़ित है, डर से बिल्कुल डरे हुए से हैं, उनमें कैसे रस का संचार हो, नवो रस का आनंद जो है उनमें प्रवाहित हो चले। वीरेन जी ने जो कहा है वो कहा है कि किस तरीके से संगीत को हम हीलिंग कर सकते हैं, ये हम अभय जी से सुनेंगे, बट एक छोटे से ब्रेक के बाद। We'll be right back.
You are watching Med Talks with Dr. K.K. Agarwal, 7 p.m. daily show on digital media. और मेरे साथ में हैं वीरेन मिश्र जी, अभय रुस्तम सपोरी जी. एंड यस, वी आर टॉकिंग अबाउट रिलैक्सेशन, वी आर टॉकिंग अबाउट कोरेंजाइटी, वी आर टॉकिंग अबाउट कोरोना डिप्रेशन, हाउ टू कोप अप द स्ट्रेस. एंड वन ऑफ द वे इज, एंड दैट्स द म्यूजिक, स्पेसिफिकली द इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक. बिफोर आई आस्क अभय सपोरी जी, आई जस्ट वॉन्ट टू से वन थिंग कि अभय जी, जब भी मेरे शरीर में चोट लगती है तो जो आवाज निकलेगी वो वॉवल होगा, आह, ई, ओ, ए, आउच. वॉवल चैंटिंग प्रोड्यूसेस इंटरल्यूकिन 2 इन द बॉडी विच इज ए पेन किलर. यानी कि बॉडी में दर्द होगा तो जो आवाज निकलेगी वो स्वर होगा और स्वर से पेन किलर पैदा होगा, पेन खत्म होगा. इसी स्वर के अंदर में दूसरे स्वर आते हैं जो ल व र य, विच आर सेमी वॉवल्स, ल व र य, और उसमें सघोष एक ह हमने ऐड कर दिया जो वाइब्रेटरी साउंड है, ल व र य ह ओ. जब भी मेरा मन रोने का करता है, जब भी मेरा मन परेशान होता है तो मैं रोता हूँ. रोने के वक्त में जो साउंड निकलती है वो म न ग न साउंड ल विद म, इट बिकम्स लम वम रम यम हम ओम. दीज आर द चक्रा साउंड्स. चक्र की जो साउंड्स हैं वो लम वम रम यम हम ओम है, और ये साउंड्स मेरे शरीर में मन और तन दोनों को शांत करते हैं. ये भी म्यूजिक पूरा साइंटिफिकली हम प्रूव कर सकते हैं कि म्यूजिक इज हीलिंग. अभय जी, जी आपका अपना अध्ययन इतना डीप है इसमें डॉक्टर साहब, कि आपसे बात करके भी बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है. जब हम म्यूजिक की, आपने बिल्कुल सही कहा, जब म्यूजिक की बात करते हैं तो इसके तो हीलिंग टच है, वो तो ऑलरेडी एक एस्टेब्लिश्ड फैक्ट है. और जितना भी हमारा खासतौर पे जम्मू कश्मीर में काम रहा है वो यही रहा है कि म्यूजिक को एक हीलिंग टच के तौर पे, एक हीलिंग टूल के तौर पे हम कैसे यूज कर सकते हैं. फिर चाहे हम लोग बॉर्डर एरियाज में वहां पे बच्चों तक पहुंचे, वहाँ के यूथ तक पहुंचे, इवन फॉर दैट मैटर वहाँ के जेल्स में जो प्रोग्राम्स होते हैं वो भी इसी सोच के तहत है कि म्यूजिक का जो एक असर हमारे पूरे नर्वस सिस्टम पे, हमारे दिल पे, हमारे ब्रेन पे जो होता है वो इतना पॉजिटिव है. बहुत छोटी छोटी चीजें हैं कि म्यूजिक सुनते ही पहले पूरा सिस्टम एक शांत हो जाता है, और जब इंसान शांत होगा तो पॉजिटिव, जब हम बात कर रहे हैं किसी भी चीज की, वाइब्रेशंस की, थॉट्स की, उनका ट्रैवलिंग बॉडी के अंदर बहुत बेटर वे से हो सकता है. अगर हम लोग बहुत टेंस हैं, किसी भी तरीके का हमारी एंजाइटी है, वो खासतौर पे क्लासिकल म्यूजिक के लिए इंस्ट्रूमेंट्स लाइक फ्लूट हो गए, संतूर हुआ, तो ये तो बहुत असर करते हैं हमारी बॉडी पे. वहीं पे जो इस टाइम पे पेंडेमिक है, आई फील कि लोगों को एक अपनी कोशिश करनी चाहिए कि म्यूजिक उनकी लाइफ का एक हिस्सा बने. क्योंकि हमारी कंट्री में हम आज भी सोचते हैं कि ये शायद वेस्ट ऑफ टाइम है, और कोई म्यूजिशियन होगा तो उससे पूछ भी लेंगे कि भाई ये तो ठीक है, करते क्या हो. लेकिन म्यूजिक करना अपने आप में बहुत एक डिटेल्ड आर्ट है, एक डिटेल्ड वर्क है. क्योंकि आप फॉर इयर्स टुगेदर आपको सिर्फ अपने साज पे या अपने गले पे, जो भी आपका टूल है ऑफ योर एक्सप्रेशन, सिर्फ उसी पे काम नहीं करना है, आपको उसको अपने साथ जोड़ना है. और जब भी वो जुड़ाव होगा उसके बाद ही आप उसको फर्दर किसी और तक उसको प्रेजेंट कर सकते हैं. यानी जो ये हीलिंग टच है म्यूजिक का, पहले इसको हमें अपने आप को एब्जॉर्ब करना है, और जब हमारे ऊपर वो लागू होगा तभी हम उसे फर्दर कन्वे कर पाएंगे. और किसी भी म्यूजिशियन के लिए आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो सबसे पहले अपने ऊपर वर्क करे और अपनी अपलिफ्टमेंट इस जर्नी की सोचे, ताकि वो जब इसमें आगे बढ़ेगा तभी वो दूसरों की हेल्प कर पाएगा.
तो म्यूजिक एक बहुत मेजर टूल है जो हमें अपनाना ही चाहिए सभी सभी लोगों को अक्रॉस द वर्ल्ड. बिफोर आई आस्क अभय जी टू हैव वन और टू मोर कोई वाक हमारे को सुनाए. वीरेन जी को एकदम से डिस्कनेक्ट हो गए हैं. लेट हिम कम बैक. सो अभय जी एक या दो वाक और सुनाइए हमारे को. हम लोग इसको छांडोक उपनिषद में द वर्ड वाक कम्स एज स्पीच, द वाक कम्स एज वाक वृत्ति, मनोवृत्ति टॉक्स अबाउट प्राण वृत्ति. So these words basically comes from the Chandok Upanishad, जो आप वहाँ पे बात कर रहे हैं. और definitely music can heal everybody. And in this phase of COVID-19, आप सब लोग एक ही बात कर रहे हैं, immunity कैसे बढ़ाई जाए. जो लोग भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सब लोग दवाइयों की तरफ जा रहे हैं कि मेरे को दवाई मिल जाए, मेरी immunity बढ़ जाए. याद रखिए, the best immunity is musical relaxation. अगर आप म्यूजिक में खो जाओ, उस स्टेज में जो आपकी सेलुलर इम्यूनिटी बनेगी, किसी दवाई, किसी विटामिन, किसी मिनरल से नहीं बनेगी. अभय जी. यस अभय जी, आपका. मैं थोड़ा सा पेश करता हूँ डॉक्टर. एक बहुत खूबसूरत कंपोजिशन है जो नाद की बात करती है. एक राग है हमारा, हालांकि अभी कोई हम थोड़ा टाइम थ्योरी के बाहर निकलेंगे, भीम राग एक है. उसमें एक बहुत खूबसूरत ये कंपोजिशन है कि ए नाद बेदन गुनी को ना पाए पा, गुनी और गंधर्व सब गाए गाए हारे, अमर सगुन को बिचारे. ए नाद बेदन, तो ये एक पेश करता हूं इसमें.
बताऊंगा डॉक्टर साहब कि हमारा, आप तो इससे बिल्कुल वाकिफ हैं, जो संतूर का जो साउंड है बेसिकली ये उस साउंड के क्लोजेस्ट है जो जब इंसान अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ता है तो वहां पे जो नाद उनको सुनाई देता है, जो साउंड सुनाई देती है, वन ऑफ द साउंड्स उसमें से संतूर की तरह साउंड है। और ये अनदर रीजन है कि इसका इतना इम्पैक्ट होता है कि भले ही हम लोग कैसे भी, चाहे ऑनलाइन डिजिटल किसी भी फॉर्मेट में संतूर जैसे वाद्य यंत्र को सुने, उसका इम्पैक्ट हमारी बॉडी पे होता ही होता है। वीरेन जी, मैं एक पर एक बात करना चाहूंगा कि अभय ने जिस तरह से सततंत्री वीणा के स्वरों से, इस यंत्र से जिस तरह से जो है मन को शांत किया है, इस समय जहां जो भी बैठा सुन रहा है उसको शांत हुआ है। लेकिन बीते काल में पिछले दिनों जो इनकी फी शिकारा कश्मीर की त्रासदी रही, बीते काल में बीती हुई उस काल को दर्शाती जो फिल्म थी डॉक्टर साहब, शिकारा में वहां के चरित्र चित्रण को अपने संगीत के माध्यम से अभय सोपुरी ने जिस तरह से उसको कंपोज किया, संगीत विधु विनोद चोपड़ा की उस फिल्म को, अभय मैं समझता हूं कि जिन लोगों ने भी देखा है उनको बड़ा ही आनंद आया और उन्होंने महसूस किया उस दर्द को दूर करने का तरीका क्या था वहां के, यही वाद्य यंत्र रहा। और इसके के साथ ही साथ जो वहां के सारे वाद्य यंत्र थे, यानी वहां की प्रकृति से जुड़े हुए सारे वाद्य यंत्र जो है, पहाड़ पर्वत, पहाड़ वृक्ष, बाग और केसर की क्यारियां, और यहाँ तक कि नदियों के नदियां और झरने, उनसे जुड़ करके जो आनंद रस था वो था। तो मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब क्यों ना जो है उस शिकारा की भूमि से, पृष्ठभूमि से भी थोड़ी देर के लिए परिचित हो ले हम लोग। जी ये क्योंकि समय कम है तो शिकारा का लेके उसके बाद में मैं अंत में चाहूंगा कि अभय जी एक ऐसा छोटा सा सुर को छेड़ दें जो कि मैं फोन की धुन में कन्वर्ट कर सकूं, ताकि लोगों को जब भी कोई कोविड से परेशानी है वो धुन को सुन लेंगे और वो शांत हो जाएंगे। बहुत अच्छा जी, डेफिनेटली। तो पहले शिकारा जी, मैं शिकारा का एक जो उसका मैंने बनाया था, जो लव थीम है मूवी की, उसमें पूरा वो डिपिक्शन है और उसमें जो ये रंग है हमारे स्पिरिचुअलिटी के वो भी आपको जरूर दिखेंगे। लव थीम है लेकिन लव बिना स्पिरिचुअलिटी के तो हो नहीं सकता, वो पेश करता हूं। दिल
दिल भर लखयो लष्ट का बस ना बस बंद यो तार तरुण लोल दरिया बस ना बस बंद यो छोटा सा उसका डॉक्टर साहब एक शब्द कहूं अभय के लिए, अगर मैं युवा पीढ़ियों में संतूर वाद्य यंत्र को स्थापित करने वाले के रूप में अगर युवा गौरव कहूं तो अभय सोपुरी जो है युवा गौरव के रूप में एक स्थापित कलाकार है जिनका जो है मार्गदर्शन अगर हर युवा को इसी तरह अपने संगीत के माध्यम से निरंतर मिलता रहेगा तो भावी पीढ़ी जो है वो कहीं ना कहीं किसी रास्ते में भटक भी रही होगी और पीड़ा से आक्रांत भी होगी तो अपने राह पर आ जाएगी, जैसा कि कश्मीर में आज हुआ है, पूरा जीवन सौंदर्य वहां का सामान्य हो गया और आनंदमय जीवन वहां पर प्रसारित हो गया। डॉक्टर साहब अंत में अभय जी कोई ऐसा कोई धुन जो लोग इसको डाउनलोड कर सके और आम जनमानस कोविड-19 से रिलैक्स हो सके। जी जरूर डॉक्टर साहब, कितना टाइम होगा हमारे पास? आप दीजिए जितना समय आप कर लीजिए अपने हिसाब से। ये अंत है आपने जो लेना है कर लीजिए। जी जी ये राग गावती है उसमें एक कंपोजिशन प्रेजेंट करता हूं। आंगन आओ बन Thank you.
you, beautiful. And I hope all my viewers who are watching this program have liked this. आप इसको डाउनलोड करिए, अपने फोन के रिंग में कन्वर्ट करिए. जब भी आपको लगे COVID-19 से डर, इसको सुनिए, डर निकल जाएगा आपका. रिलैक्स, दिस इज वन ऑफ द वे टू रिलैक्स. रिमेंबर, दिस इज बियॉन्ड रिलीजन, दिस इज यूनिवर्सल. सब जो आपने पूरा यहाँ पे सुना वो सारा का सारा यूनिवर्सल था. And any religion, any person can relax. For aaj ki date mein, I want to end before I thank both my special guests. That aaj ka jo message hai, wo bada simple hai. Kaadha immunity deta hai, vitamin C immunity deta hai, vitamin D deta hai, vitamin zinc deta hai. But jo natural immunity aapko milti hai, वो पैरासिम्पैथेटिक मोड ऑफ माइंड में मिलती है. वो तभी होगा जब आप म्यूजिक का सहारा लेंगे, म्यूजिक को सुनेंगे. जरूरी नहीं है कि आपको म्यूजिक गाना आना चाहिए या बजाना आना चाहिए. अगर आप सुनते हुए म्यूजिक में खो जाते हैं, खोने का मतलब क्या है, व्हेन यू से मैं म्यूजिक सुनते हुए ऐसे खो गया कि मुझे समय का पता ही नहीं लगा, समझ लीजिए आपकी सेलुलर इम्यूनिटी बढ़नी चालू हो गई है और आपकी COVID-19 से लड़ने की शक्ति बढ़ गई है. Let me thank both Abhay ji and Viren ji to be here with us. नमस्कार, मेरा प्रणाम. पूरी मेडिकल फ्रेटर्निटी की तरफ से आप दोनों का मेरा प्रणाम. We'll be back tomorrow 7 PM with another show. Stay tuned. बहुत-बहुत धन्यवाद.